आदिति, डायनासोर कैसे आवाज निकालता है? तो भाई आपने भी ना कभी रास्ते में आते जाते इस टाइप के बड़े से कार्टून बैलून्स देखे होंगे। ये ज्यादातर या तो भैया किसी ढाबे के हाईवे वगैरह पे या फिर पेट्रोल पंप के बाहर होते हैं। मतलब यार ये ना नेविगेशन के लिए यूज करे जाते हैं, ताकि दूर से देख के बंदे को पता चल जाए कि उसको किस डायरेक्शन में आना है या फिर किस लोकेशन